Namaste and good evening, everyone. I am Ritika Gupta, Assistant Director at IMPRI, Impact and Policy Research Institute, Prabhav Evam Niti Anusandhan Sansthan, Nai Delhi. Extend my heartiest welcome to you all to this IMPRI hashtag web policy talk. Today, we are here for a special lecture on How Does India Value Water by Sri Rajendra Singh Ji. This talk is organized by Center for Environment, Climate Change and Sustainable Development at IMPRI and India Water Portal. I would now like to welcome our moderator for today, Dr. Simi Mehta, who is CEO and Editorial Director at IMPRI, to take this deliberation forward. Thank you. Over to you, ma'am. Thank you, Ritika. Thank you so much for leading us into the discussion. And good evening to everyone. We all know that 70% of our planet is covered with water. And for at least the past two decades, water stress is being observed and experienced. And this is not just true for India, but for all the countries around the globe. So it was very timely in 1992 that the United Nations Conference on Environment and Regional Development at Rio de Janeiro in Brazil, which proposed actually that March 22 each year be observed and celebrated as World Water Day, since caring for our water resources is everybody's business. So further, Abhi, we are right now in the SDG era, the Sustainable Development Goal era, and Sustainable Development Goal number 6 calls for ensuring availability and sustainable management for water and sanitation for all. So this implies that water is an imperative abiotic resource for humanity to flourish. And such a recognition has never been recognized as seriously as it is being done now. Well, this is a silver lining because each and every year, in fact, in India, if we take the example, we experience different kinds of water stress. For example, from droughts to famines to depleting water tables to excessive rainfall leading to floods, etc. And then it ultimately leads to what? It leads to losses of life, property, and ecology. So thus, it is very, very important to ensure the value of water, and the theme of World Water Day 2021 is valuing water. So it is rightly so, and to delve into the rhetoric and reality of how does India value water, we are privileged to host today's distinguished lecture by none other than India's Jal Purush or Waterman of India, Sri Rajendra Singh. It is my honor and delight to introduce Rajendra Sir to all of you. He's a water conservationist and environmentalist and recipient of the 2001 Raman Magsaysay Award, 2005 Jamna Lal Bajaj Award, and 2015 Stockholm Water Prize. As the chairman of the Tarun Bharat Sangh at Alwar, the organization has worked for restoring life and hope to the barren land of Rajasthan, and also has worked in other states as well. Sri Rajendra Singh is also heading a national network of organizations working on water issues, Rashtriya Jal Biradari. This network is working for the restoration of all mighty and small rivers of the country. Sir holds a graduate and postgraduate degrees in Ayurvedic medicine also in Hindi literature, respectively. Thank you, sir, for joining us this evening. It is a pleasure to have you. Thank you. Thank you, sir. We are also honored to have an esteemed panel of discussants, Dr. Indira Khurana, who holds a PhD in biochemistry and has been working on natural resources management, drinking water and sanitation, food security, gender, and rural livelihood for over two decades. She has authored several papers, reports, media articles, and books. And she has even co-authored and co-edited books, including Reflections on Managing Water, Earth's Greatest Natural Resource, Making Water Everybody's Business, Practice and Policy of Water Harvesting, Nature Rejuvenation for Eternal Development, among several others. In her journey, Dr. Khurana has worked with several national and international organizations and addresses groups at national and international forums. On a voluntary basis, she continues to help civil society working on the issues of water security and others. Thank you, ma'am, for joining us.
Our second discussant for today is Dr. Alok Kumar Sikka, who is the India representative of the International Water Management Institute. Sir holds a PhD in civil and environmental engineering with a specialization in hydrology and water resources from the Utah State University, USA. At International Water Management Institute, he is responsible for overseeing and coordinating the institution's programs across India, besides designing, leading, guiding, and undertaking research in water resources and agricultural water management. Previously, he has been the Deputy Director General of Natural Resources Management at Indian Council of Agricultural Research, National Rainfed Authority, Planning Commission, Government of India, and other leadership positions in the government and research organizations. Thank you, sir, for joining us this evening. And our final discussant for today is Ms. Nikita Madan. Ms. Nikita is an environmental planner, and her areas of research expertise include water-sensitive planning, with specific focus on river management and revival of water bodies, urban planning, including formulation of plans, policies, preparation of environment improvement plans, climate change adaptation, planning for urban greens and environment planning sector. Ms. Nikita is also associated with the water and environmental sector of the development of Master Plan Delhi 2041. She has previously worked with the Landscape and Environmental Planning Department at the Delhi Development Authority, DDA, where she was engaged with the preparation of a revitalization plan for Yamuna floodplains, upgradation of biodiversity parks in Delhi, revival of water bodies, and planning strategies for management of urban greens. She holds a PhD, she holds a master's degree in environmental planning and a bachelor's in physical planning from the School of Planning and Architecture, New Delhi. Thank you so much, Ms. Nikita, for joining us this evening. And I think we are all set to invite and welcome Sri Rajendra Singh Ji for his distinguished lecture. Sir, over to you. Thank you. Alok Ji, Hamari Behen, Indra Ji, और आप और निकी और जो इस बातचीत में शामिल हैं सब, ये जो आज का विषय है वैल्यूइंग वाटर, इस विषय को थोड़ा गहराई से समझने की ज़रूरत है, क्योंकि 2021 में वर्ल्ड वाटर डे को यूएन ने वैल्यूइंग वाटर करने के पीछे इंटेंशन क्या है उसको समझने की जरूरत है। हाँ, मैं समझता हूं कि यूएन का अपना विजन पानी के बारे में वैल्यूइंग वाटर में प्रॉफिट और बिजनेस शायद नहीं होगा। मैं जानता हूं कि प्रॉफिट ऑफ वाटर और बिजनेस ऑफ वाटर is a really great disaster for this planet. The valuing water is a really respect of water. The respect of water, really respect of water. And the valuing water means pure planet mein, not only for human being, for nature, for culture, for civilization, सबको कैसे उनके जीवन को आगे लेके जाए, ये इसका खास मतलब होना चाहिए। ये जो वर्ल्ड वाटर डे है, इस वर्ल्ड वाटर डे को केवल एक डे नहीं, 365 डेज वैल्यूइंग वाटर करने की जरूरत है। ये एक दिन के वैल्यूइंग वाटर से नहीं होगा, हम सबको अपने जीवन में यदि हेल्दी रहना है, सुखी और समृद्ध रहना है, तो फिर वाटर की हेल्थ और वाटर की वैल्यू, इन दोनों को रेस्पेक्टफुली बढ़ाना पड़ेगा। यदि हम इन दोनों की हेल्थ को
और इनकी इनकी वैल्यू को ठीक से समझते हैं तो हमारा कॉमन फ्यूचर सिक्योर है, सेफ है। और यदि हम इसको केवल प्रॉफिट और बिजनेस के तौर पे वैल्यूइंग करना चाहते हैं तो फिर हमारा कॉमन फ्यूचर सेफ नहीं है। हम यदि अपने कॉमन फ्यूचर को सेफ करना चाहते हैं, अच्छा करना चाहते हैं, तो वैल्यूइंग वाटर का जो एंट्री पॉइंट है विद द इंडिजिनस नॉलेज एंड इंडियन विजडम 6 R से शुरू होता है। द फर्स्ट R इज रेस्पेक्ट ऑफ वाटर, सेकंड R इज रिड्यूस यूज ऑफ वाटर मींस स्किल डेवलपमेंट एंड एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर, एंड सेकंड एंड थर्ड ट्रीट रिट्रीट रिसाइकल एंड रीयूज एंड फाइनली रिजुनेट प्लेनेट बाय वाटर। तो रियल वैल्यू ऑफ वाटर तो ये है, जब हम अपनी लाइफ में 6 R के साथ, वाटर के साथ कल्चरली स्पिरिचुअली अपनी लाइफ में उसको देखेंगे और जोड़ेंगे तो फिर हम बहुत आगे तक जाएंगे। फिर हमारी लाइफ में एक सिक्योरिटी होगी, सिक्योरिटी ऑफ क्लाइमेट चेंज, सिक्योरिटी ऑफ फूड, सिक्योरिटी ऑफ वाटर, द एवरी टाइप ऑफ द सिक्योरिटी वी कैन इंश्योर इन अवर लाइफ विद द वैल्यूइंग ऑफ वाटर। और यदि हम वैल्यूइंग ऑफ वाटर बिजनेस के लिए करेंगे, प्रॉफिट के लिए करेंगे, तो हमारा कॉमन फ्यूचर कदाचित भी सिक्योर नहीं होगा, सेफ नहीं होगा। नो हेल्थ सिक्योरिटी, नो इकोलॉजिकल सिक्योरिटी, नॉट ए सिंगल सिक्योरिटी विदाउट वाटर। सो द ऑल सिक्योरिटी रिलेटेड विद द ह्यूमन बीइंग एंड रिलेटेड विद नेचर स्टार्ट विद वाटर। सो पानी की कीमत तो है, उस कीमत को हम कैसे देखते हैं वो एक बड़ा सवाल है। उस बड़े सवाल का जवाब हमें भारतीय आस्था, पानी और पर्यावरण की रक्षा सुरक्षा से मिलती है। इसलिए भारत के लोग सिक्योरिटी को शुभ शब्द के साथ जोड़ के देखते थे। इंडियन बिजनेस में, इंडियन लाइफ में 2 words होते थे, वन होता था शुभ और अदर होता था लाभ। शुभ के बिना लाभ की कल्पना हम नहीं करते थे। तो यदि हमें वैल्यूइंग वाटर करना है तो शुभ के साथ जोड़ के देखना पड़ेगा, और शुभ मींस सिक्योरिटी, द सिक्योरिटी ऑफ क्लाइमेट चेंज, सिक्योरिटी ऑफ योर हेल्थ, सिक्योरिटी ऑफ योर हैप्पीनेस। तो ये जो आपके स्पिरिचुअल कल्चरल पार्ट हैं आपकी लाइफ के, उन सब को वैल्यूइंग वाटर के साथ जोड़ के देखने की अब जरूरत है। मैं जानता हूं हमारे दोस्त आलोक जी दुनिया में पानी के बारे में बहुत गहराई से जाने जाते हैं, वो अपनी बात इस पे रखेंगे ही। हमारी बहन इंदिरा जी वाटर की इकोलॉजी और वाटर की हेल्थ, उन सब मसलों को बहुत अच्छे से रखेगी। पर मैं 2 ही छोटी बातें कह के खत्म करता हूँ, फिर आगे दोबारा अपनी बात रखूंगा। देखो, यदि हम इंडियंस ग्लोबली अपने आप को पहचानना चाहते हैं तो हम अपने आप को पहचान सकते हैं विद वैल्यूइंग वाटर, क्योंकि पूरी दुनिया में पानी के बारे में केवल 3 R है। इसका मतलब भारत वाटर नॉलेज विजडम में दुनिया में आगे था, आज नहीं रहा। तो हम जिस चीज में आगे थे उसको आगे कैसे ला सकते हैं, हम उसको आगे कैसे बढ़ा सकते हैं। इसलिए मैं सचमुच इम्प्री का बहुत
बहुत आभार करना चाहता हूं कि एम्प्री ने वैल्यू इन वाटर पर आलोक जी, इंदिरा जी और हमारी जो बहन है निकिता, इन सबको इस संवाद में रखा। ये जो हमारा डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट विजन है पानी के बारे में, हमारे सब पैनल के साथी रेस्पेक्टफुली विदाउट एनी फॉर्मेलिटी वो इस पर अच्छे से रखेंगे, तो फिर हम इस बात को बाद में थोड़ा और आगे बढ़ाएंगे। मैं अभी अपनी बात छोटी करके खत्म करता हूँ। बस इतना ही कहता हूँ कि जो आपके मन में है वैल्यू वाटर को, उसको आप जरा सिक्योरिटी की तरह से देखें, प्रॉफिट की तरह से नहीं, लाभ की तरह से नहीं, सुरक्षा की तरह से देखें कि भारत की बाढ़ सुखाड़ मुक्ति से सुरक्षा कैसे मिल सकती है, भारत के लोग सरप्लस ऑफ वाटर एंड स्केर्सिटी ऑफ वाटर इन दोनों को डिजास्टर की तरह देखते हैं, तो हम इंडिया को डिजास्टर फ्री कंट्री कैसे बना सकते हैं, कैसे हम वाटर वैल्यू करके इंडिया को एक डिजास्टर फ्री वाटर डिजास्टर फ्री कंट्री भी बना सकते हैं वो भी, और वाटर वैल्यू की जो आपके दिमाग में बातें हैं आप रखेंगे अच्छा लगेगा। धन्यवाद। जय हिंद। Thank you, sir. Thank you so much. Certainly, you have just underlined the basic of Shubh Labh, ki there can be no profit or profitable business without security. And what better than what is security? So let us get straight into the discussion. And I hope our discussions will throw some light on the multidimensional and true value of water, which is much more than its price. You know, price, water, of course, has enormous and complex value for our households, food, culture, as sir has just pointed out, health, education, economics, and integrity of our natural environment. So how can we reduce the risk of mismanagement of this finite, irreplaceable resource, invaluable and precious resource, and so that nobody is excluded from their rightful access to water? Just last year, it was the theme of World Water Day was leaving no one behind. So as sir has just mentioned, ki, it should not be a one-day celebration. It should be a 24/7, 365 days celebration and observation. So to begin with, I would invite Dr. Indira Khurana to share her views for first 5 minutes. Over to you, ma'am. Thank you, Simi, and thank you, Rajendra Bhai, for laying the ground for our discussion. I just want to start with a bit of my personal experience. जब मैंने वो बुक को एडिट करी थी मेक इन वाटर एवरीबडीज बिजनेस, तो उस टाइम जो हमारे और वो कम्युनिटी बेस्ड अप्रोच पे था कि वाटर सबको पानी चाहिए, और अगर सबको पानी चाहिए पानी संभालना अपने लिए, आने वाले जेनरेशन के लिए और दूसरों के लिए भी, तो इसलिए हमने वाटर इज एवरीबडीज बिजनेस उसका टाइटल रखा था। उसके बाद जब वर्ल्ड वाटर फोरम, नेक्स्ट वर्ल्ड वाटर फोरम हुआ, तो वहां पे बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर प्लेयर्स वहां पे थे, और कई प्राइवेट सेक्टर प्लेयर्स ने जब अपने कार्ड शेयर किए तो उसमें लिखा था वाटर इज बिजनेस, वाटर इज एवरीबडीज बिजनेस। तो उन्होंने ये वर्ड अपने जो बिजनेस वर्ड पे उन्होंने लेके उसको अपनी बिजनेस को आगे बढ़ाने की मतलब काफी सारी कोशिश करी। तो इस ईयर का जो थीम है वैल्यूइंग वाटर, मतलब ये भी जैसे भाई जी ने पहले बताया कि आखिर इस वैल्यू को हम कैसे समझते हैं, जब हम बोलते हैं वैल्यू ऑफ लाइफ उसको हम कैसे समझते हैं। आई थिंक अभी ऐसा टाइम वक्त आ गया है कि हमको थोड़ी सी पानी को लेके, प्रकृति को लेके, हमारे विकास को लेके एक हायर लेवल ऑफ थिंकिंग में जाना पड़ेगा, गिवन जैसे सिमी आपने बताया कि जैसे पूरे विश्व में पानी की क्राइसिस चल रही है और नेचुरल डिजास्टर्स बढ़ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं हमको ये सोचना चाहिए, क्या हमारे लिए पानी सिर्फ हमारा, हम क्या एज ह्यूमन बींग्स इसी में खुश हैं कि हमारे सबसे पहले तो बेसिक नीड पूरे होने चाहिए, देयर इज नो डाउट अबाउट दैट, लीव नो वन बिहाइंड और इक्वालिटी, वो सब मतलब
मानती हूं मैं, पर उसके बाद क्या हम इसी से खुश हैं कि हम चाहते हैं कि हम सिक्योर फील करें, हमें वी फील दैट यू नो वी आर इन अ सिचुएशन वेयर देयर इज पीस, देयर इज सिक्योरिटी ऑल अराउंड अस, एंड वी आर मेंटली साइकोलॉजिकली यू नो फिजिकली एट अ बेटर हायर लेवल देन व्हाट वी हैव बिफोर. And for that is, I think water plays a very critical role when you want to really aspire at that level. जैसे कि आपने कहा और भाई जी ने कहा, हमारी हमारी संस्कृति, हमारी परंपरा, हमारी आस्था सबके साथ पानी, हालांकि हमारा बॉलीवुड मतलब कोई कितने मूवीज में बॉलीवुड है, हमारे फेस्टिवल्स हैं, हमारे रिलीजियस फंक्शंस हैं, सब में पानी की जरूरत, तो ये सब एक कंबाइन करके वो वाटर की एक वैल्यू निकलती है. नॉट के जैसे अभी दिसंबर में शिकागो स्टॉक एक्सचेंज ने फ्यूचर ट्रेडिंग पानी को लेके लॉन्च किया स्टॉक एक्सचेंज में. फ्यूचर ट्रेडिंग मतलब आज के दिन में दो महीने आगे जाके सोच सकती हूँ कि पानी की क्या डिमांड होगी, सप्लाई क्या होगी, और फिर एक मैथमेटिकल फॉर्मूला डाल के उसकी मैं प्राइस उसको मैं लगा सकती हूँ, और फिर दो महीने बाद उस प्राइस पे जिसको पानी चाहिए उसी प्राइस पे उनको लेना पड़ेगा. ये गैम्बलिंग है. क्या पानी को हम ऐसे देखते हैं कि हम उसको लेके हम ऐसे खिलवाड़ करें, ऐसे गैम्बलिंग करें? तो आई थिंक ये प्रश्न हम सबको अपने आप को रखना चाहिए. और ये जो हमारे साथ ये जो महामारी से हम गुजर रहे हैं, और उस टाइम मतलब इस टाइम में बहुत सारे वेबिनार, डिस्कशन, रिफ्लेक्शन, वी नीड टू चेंज द वे वी हैव बीन डेवलपिंग. तो ये मतलब ये देख के और ये जान के पढ़ के बहुत खुशी होती है, पर इसके आगे क्या, ये क्या हमारे प्रैक्टिसेस और पॉलिसी में रिफ्लेक्ट करेगा क्या, इसको थोड़ा सा हमें ध्यान से देखना चाहिए. बाकी फूड सिक्योरिटी, हेल्थ सिक्योरिटी, ये सब इश्यूज हमारे इस देश के सामने बहुत चुनौतियां हैं. 70% हमारे जो वाटर सोर्सेज हैं वो पोल्यूटेड हैं. अभी आज ही एक रिपोर्ट पढ़ी मैंने कि 2025 में बहुत सारी डिक्रीज होगी हमारी एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी में बिकॉज ऑफ द डिप्लीटिंग ग्राउंड वाटर टेबल्स. अब दे कैन बी अ रिडक्शन इन फूड क्रॉप्स ऑफ अप टू 20% और कई जगहों में तो 68%. तो ये हमारी फूड सिक्योरिटी पे बहुत बड़ा एक क्वेश्चन मार्क रखता है. और ये जो पानी के साथ जो हमको पानी की जो परेशानी जो हमारे साथ होती है, हम तभी रियलाइज करते हैं जब हमारे पास ना हो, या जब हम बाढ़ के थ्रू और खासकर शहरों में जो अननेसेसरी बाढ़ होती है उसके थ्रू हम गुजरते हैं. तो मैं समझती हूँ हम सबको इससे बाहर निकल के, सरकार भी बोलती है कि पानी के लिए हमें जन आंदोलन करना पड़ेगा, तो हमें अपने आप को पानी को लेके इन्वॉल्व करना हमारे लिए बहुत जरूरी है. आगे इसको कैसे कर सकते हैं, हमारे सामने क्या उदाहरण है, सिमी फिर मैं इसको नेक्स्ट राउंड में प्रेजेंट करेंगे. अभी के लिए धन्यवाद. थैंक यू मैम. थैंक यू जन आंदोलन और रेवोल्यूशन फ्रॉम द ग्राउंड इज नीडेड. सो आई वुड नाउ इनवाइट डॉक्टर अलोक सिक्का टू शेयर हिज व्यूज. अलोक सर, ओवर टू यू. या थैंक यू सिमी. आई एम ऑडिबल? यस सर, परफेक्ट. ओके. So, जल पुरुष राजेंद्र जी, हमारे इनके साथ में वी हैव अ वेरी ओल्ड एसोसिएशन एंड ऑफ कोर्स वी कीप मीटिंग इन मेनी सच इवेंट्स. इट्स अ डिफरेंट थिंग दैट दिस टाइम वी आर मीटिंग वर्चुअली, नॉट फेस टू फेस. सो होपफुली इन द नियर फ्यूचर वी विल बी एबल टू मीट इन पर्सन. And I'm happy to share the dice with him. And because hum aur Rajendra ji, jab inko wahan pe Stockholm mein award mila tha, tab se bhi hum jante hain, tabhi bhi hum log kathe the wahan pe. Aur uske baad mein phir aur bhi kai stages pe, chahe NIH mein ho ya Purnima University mein, I still remember ki wahan pe jab wo function chal raha tha to राजेंद्र जी थे, तो इनको सब कहते जल पुरुष. और वो जो हमारे सेठ साहब थे, हमारे पुराने कलीग वहाँ पे उस समय वहाँ के चेयरमैन, उनको विकास पुरुष. तो हमने कहा भाई ये दोनों एक जो है जल पुरुष हैं, एक विकास पुरुष हैं, और मैं साधारण पुरुष हूँ. So just kidding. So anyway,
So Rajendra ji and Indira ji, Nikita, Simi and all those जो हमारे साथ में रिमोटली जुड़े हुए हैं, सबसे पहले आई लाइक टू थैंक द इम्प्रिंट टू हैविंग इनवाइटेड मी एंड हैविंग ऑर्गेनाइज दिस वंडरफुल इवेंट एंड ऑल्सो गिविंग मी देन अपॉर्चुनिटी टू शेयर फ्यू वर्ड्स टुगेदर विद माई वेरी गुड ओल्ड फ्रेंड जल पुरुष राजेंद्र जी. और जैसा कि अभी राजेंद्र जी ने और इंदिरा जी ने बताया कि देखिए, आई मीन इंडिया इज अ वेरी ओल्ड सिविलाइजेशन. वी हैव अ वैल्यू फॉर वाटर. इट्स अ डिफरेंट थिंग दैट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम थिंग्स हैव बीन चेंजिंग. वैल्यू सिस्टम हैज बीन चेंजिंग. आवर कल्चरल सिस्टम एंड थिंकिंग हैज बीन चेंजिंग. बट इफ यू सी, इट इज वेरी मच इनग्रेन्ड in our society, in our religion, in our culture, other than even leave aside the agriculture and other domestic and the drinking water needs. ये जो value system की हम बात कर रहे हैं, yes, how does India value water? तो अगर हम इसके बारे में देखें तो अभी हाल ही में हमें ये लगता है कि लोगों में एक ऐसी धारणा तो बनी है कि जल की कमी होती जा रही है और हमारे उससे से वो अवेयर हैं. और अवेयरनेस है उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए. और एक सोच भी है कि हमें पानी का, जल का संरक्षण करना है, उसको किस तरह से सदुपयोग करना है, उसका दुरुपयोग नहीं करना है या कम करना है. सो आई वुड से दैट the way we are valuing it is better than before. It is improving slowly, but still I think we have a long way to go. So there are good signs that people are understanding, but still we have a long way to go. Kyunki now people have realized the importance, because of course abhi bhi log kehte hain ye to god gift hai, gifted hai, but it is a finite volume. And as we know that, I would not go into those numbers, that the way we are reaching towards the per capita water availability, which is really going towards much more scarcity limits. So we definitely have to be careful, and we have to value water. And when we talk of valuing water, it is just not necessary, jaise ki abhi Rajendra ji ne kaha, aur ye bhi future trading ki baat kar rahi thi, ki हमें उसको केवल प्राइस टैग से ही नहीं देखना है, आकलन नहीं करना है. क्योंकि वाटर हैज अ वैल्यू नॉट जस्ट अबाउट इट्स प्राइस, बट देयर इज एनॉर्मस सोशल एंड इकोलॉजिकल वैल्यूज कवरिंग डोमेस्टिक वाटर नीड्स, ड्रिंकिंग वाटर नीड्स, ह्यूमंस, लाइफ स्टॉक, फिशरीज फॉर ग्रोइंग फूड, कल्चरल एंड सोशल and religious activities which part of our health system, education system, environment, and of course overall the economics, because the economic development and the growth also pretty much is dependent on the water, because water is a key resource for everything, right from the natural resources and producing the resources to the industries, to the humans, and to the crops and animals and everything. So the way we value it is to be seen much more, much way beyond just tagging it with in the dollar or the rupees value. And that is what I think it is there. But at the same time, when we say so, it is also important for all of us, for all the community at large, all the people at large, not just the governments and the institutions, to also value that, how to conserve and save and don't waste this kind of a valuable resource. So if that thing comes and becomes, and everybody feels that it is their duty to do that,
perhaps things are going to be far more better. Because अगर हम देखें कि हमारे देश में अगर हम हर एक चीज को मोनेटाइज करना चाहेंगे, पैसे से जोड़ना चाहेंगे, तो वो बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा. Therefore, it is not only, also the other thing is, sometimes we feel that managing water is only an engineering solution, which is not. Engineering is an important aspect to be considered. I am also an engineer, but that's what I am telling. But to have a integrated and more holistic and socially acceptable water solutions, we have to give an equally importance to social and community-driven approach, keeping in view the local ecology into the mind. Then only we can look into the holistic water solutions and the complete value system for the water. अगर आप हमारे देश में या दूसरे मुल्कों में भी वैसे ही है कि देखिएगा कि जो पानी के साथ एक असमंजस क्या होता है कि जो वाटर है इट इज मैनेज बाय मेनी मेनी डिपार्टमेंट्स इन मेनी गवर्नमेंट्स नॉट ओनली इन इंडिया एल्सवेयर आल्सो. चाहे कि वो इरिगेशन है, एग्रीकल्चर है, डोमेस्टिक है, ड्रिंकिंग वाटर, सो मेनी थिंग्स. सो वो एक जो कोऑर्डिनेशन वाला होता है दैट आल्सो in most of the time that also lacks because we work in, as we all know, that there is less of coherence and the integration. Now, as you know that because I represent International Water Management Institute at present point of time, and we believe in water secure world and also the sustainable and resilient solution. Why I say resilient? Because now we are seeing that we are in the middle of all the climate change, or the way things are moving and the climate change, we have to see our food system, water system, ecological system, it has to be resilient. Agar hum uske jad mein jaye to ye dekhiye kya ki sabse pehle jo entry point hai kisi cheez ki sustainability ya resilience ke, wo kya hai? Natural resource. And natural resource में भी water जो है वो is an entry point है, because everything revolves around water. So if we can assess water quantity, we can assess the water risk. जैसे अभी आपने बताया राजेंद्र जी ने कि जो सुखाड़ और बाढ़ ये दोनों एक ही coin के दोनों हिस्से हैं, और हम लोग तो पता है जन्म जन्मांतर से हमारे भारतवर्ष में है और है. लेकिन हाल ही में जबकि सरकारों द्वारा और दूसरे प्रयासों द्वारा बहुत काम हुए, तभी भी चूंकि इट इज स्टिल ऑन द इंक्रीज, और ऐसा अनुमान है और देखा जा रहा है कि क्लाइमेट चेंज के कारण वो और उसकी परिस्थिति में उसमें बढ़ाव आ रहा है, बोथ इन टर्म्स ऑफ द फ्रीक्वेंसी एंड द सीवियरिटी एंड द इंटेंसिटी. तो इसीलिए जो हमारा एक जो वैल्यू सिस्टम है उसको हमें उस हिसाब से देखना पड़ेगा कि हम किस तरह से उसको एक सोशल और इकोलॉजिकल वैल्यू देते हुए देखें, कम्युनिटी का परसेप्शन देखते हुए देखें. एंड दैट इज वाई टू बी वाटर सिक्योर्ड वी नॉट ओनली हैव टू लुक इनटू द अवेलेबिलिटी ऑफ द वाटर बट आल्सो द एक्सेसिबिलिटी एंड द क्वालिटी ऑफ द वाटर. क्योंकि तभी हमारी वाटर सिक्योरिटी की जो हम बात करते हैं, वाटर सिक्योर वर्ल्ड एंड द इक्विटेबल एक्सेस विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव, बिकॉज व्हाट वी हैव टू रियली पुश फॉरवर्ड इज मोर इंक्लूसिव अप्रोच, इंक्लूसिव कीपिंग इन व्यू ऑफ जेंडर इक्विटी एंड सोशल इंक्लूजन, व्हाट वी कॉल जेसी, बिकॉज वी आर प्रीटी मच वर्किंग ऑन दोज डायरेक्शंस. बिकॉज अगर हम देखें तो अभी भी कुछ एरिया में हम लोगों को ये इंक्लूसिवनेस की कमी है. तो हाउ बेस्ट दैट आल्सो वी कैन ट्राई एंड ब्रिंग इनटू दिस थिंग. वाटर रिस्क जो है वो इनहेरेंट है, जैसा कि हमने अभी कहा, और आज के समय में और आगे आने वाले समय में, क्योंकि जिस तरह से क्लाइमेट जलवायु परिवर्तन हो रहा है, और जैसा मैंने कहा
तो वो अनसर्टेनिटी एंड रिस्क आर लाइकली टू बी मोर। और उसके दूसरे तरफ में हमारी जो चेंजिंग लाइफ स्टाइल है, डाइटरी हैबिट्स हैं, वाटर डिमांड के जो मल्टीपल डायमेंशंस हैं, दे आर आल्सो चेंजिंग। तो जो ये एंटिसिपेटेड रिस्क हैं उसके बारे में हमारे को बहुत ही अच्छे तरीके से सोचना पड़ेगा कि किस तरह से हम उसको भी एक उस तरह से इंटरनलाइज करें, एंड जो कि अभी तक हम लोगों का अधिकतर योगदान यही रहा है कि हम लोग यही सोचते हैं पानी की उपलब्धता बढ़ा दी जाए। तो जो वाटर सप्लाई ओरिएंटेड मेजर्स हैं उसके ऊपर अधिक ध्यान देते हैं, और जो वाटर की डिमांड कम करने के लिए या कम पानी में किस तरह से हम अपने सभी जरूरतों को पूरा करें उसके बारे में हमारे को बहुत ही कम प्रयास है, और जिसके बारे में हमें चाहे वो कृषि में हो, चाहे वो इंडस्ट्री में हो, चाहे वो डोमेस्टिक नीड में हो, किसी भी सभी क्षेत्रों में उसके बारे में सोचा। तो मैं अभी के लिए फिलहाल मैं अपने आप को यहीं विराम दूंगा, और जैसे आगे होगा आई वुड बी हैप्पी टू हैव एंड गिव माय मोर व्यूज ऑन दिस। सो थैंक यू फॉर नाउ, ओवर टू यू। Thank you, sir. Thank you, Dr. Alok. Thank you for sharing your views. Very, very pertinent. I would now invite Ms. Nikita to share your views, please. Over to you, Nikita. Thank you, Sunny. I hope everyone can hear me. Yes, if you could just be a little louder. Little louder. Is that okay? Yes. Okay. Thank you. In fact, it's amazing. मैं राजेंद्र जी के साथ, आलोक सर के साथ, इंद्रा मैडम के साथ ये स्टेज शेयर कर रही हूँ. काफी एक्सपीरियंस मैं भी सुन पा रही हूँ. A wonderful learning exercise for me. मैं यहाँ पर कुछ चीजों पे कॉमेंट करना चाहूंगी. अभी सबने जो बात की है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी क्रूशियल. हम लोग भी जब काम कर रहे हैं सेक्टर में हमें ये समझ में आता है. स्टार्टिंग में राजेंद्र जी बता रहे थे वैल्यू ऑफ वॉटर के बारे में. तो उसपे मुझे एक बात याद आई. मैंने अभी कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पे एक ट्विटर पे बहुत फेमस एक पिक्चर आई थी जो फेमस हो रही थी. जल शक्ति मिनिस्टर ने भी शायद शेयर की थी. आई थी एक लेडी थी, टैप में पानी आते ही उन्होंने देखा अपने हाथ जोड़ के सर झुका के वहां पर खड़े हो गए. तो वैल्यू फॉर वाटर मेरे हिसाब से अलग लोगों के लिए अलग अहमियत है. उन लेडी के लिए वो बहुत अहम था पानी, इसलिए वो उसके आगे हाथ जोड़कर खड़ी थी क्योंकि उन्हें पानी की अहमियत समझ में आ रही थी, उन्हें नहीं मिल रहा है. इन सम अदर एरियाज जैसे अभी इंदिरा मैडम और आलोक जी बोल रहे थे, वैल्यू सिर्फ क्वांटिटेटिवली सिर्फ कॉस्ट में नापी जाती है. तो बिल्कुल हमें वैल्यू को एम्फसाइज करना है और हमें ये कहना है कि सिर्फ कॉस्ट में ना नापी जाए, उसका इकोसिस्टम वैल्यू देखा जाए. मैं प्लानर हूँ, एनवायरमेंटल प्लानर, तो मैं शायद प्लानिंग परस्पेक्टिव से ज्यादा देखूंगी डेवलपमेंट परस्पेक्टिव से. तो वाटर के जो इकोसिस्टम सर्विसेज प्रोवाइड होते हैं वो फ्लडिंग से रोकता है, वो फ्लोरा एंड फौना प्रोवाइड करता है. Then ये आपका पब्लिक स्पेसेस, रिक्रिएशनल स्पेसेस के तौर पर होता है. उन सब की कितनी वैल्यू है वो जोड़ के हमें समझना चाहिए कि पानी कितना अहम है हमारे लिए, वाटर रिसोर्सेस कितना अहम है. थोड़ा सा मैं और कमेंट करना चाहूंगी. इंदिरा मैडम ने बोला था कि पॉलिसी और डेवलपमेंट में ये कैसे आता है. तो अभी तक सबने एम्फसाइज कर तो दिया है कि पानी का वैल्यू कितना इम्पोर्टेंट है, बट पॉलिसी और डेवलपमेंट में हम कैसे ला रहे हैं तो उस पर भी मैं एम्फसाइज करूंगी. बट उस पर जाने से पहले जब मैं सुनती हूँ हाउ डज इंडिया वैल्यू वाटर, आज की डेट पे हम कहाँ स्टैंड करते हैं, मैं कुछ स्टैटिस्टिक्स पढ़ रही थी, बहुत इंटरेस्टिंग है. आज की डेट पे हम लोग बोल रहे हैं कि एक मेजर क्राइसिस है कोरोना का, बट पैरेलली हम ये भूलते जा रहे हैं कि कोरोना के चक्कर में जो एक वर्सन क्राइसिस है वो है वाटर क्राइसिस. इंडिया इज स्टैंडिंग एट अ नेशनल वाटर क्राइसिस राइट नाउ विच वी आर लाइक इग्नोरिंग टू एन एक्सटेंट. अगर ऐसे ही कंटिन्यू रहा तो स्टैटिस्टिक्स कहते हैं 40% ऑफ द पॉपुलेशन को ड्रिंकिंग वाटर का एक्सेस ही नहीं मिल पाएगा 2030 तक. इमेजिन पीने का पानी नहीं होगा हमारी 40% पॉपुलेशन के पास. तो हम बोल रहे हैं डेथ रेट, कोविड के पीछे डेथ रेट को इतना एम्फसाइज कर रहे हैं, बट हम सब ये भूले जा रहे हैं कि पानी की वजह से, सिर्फ लैक ऑफ सेफ एक्सेस टू वाटर की वजह से अप्रोक्सीमेटली 2 लाख पीपल डाई एवरी ईयर. तो ये सब एम्फसाइज करता है कि हम आज की डेट पे वैल्यू कितना करते हैं पानी को, हमें समझ में आ रहा है हम कहाँ है. पॉलिसी लेवल पे काम हो रहा है
इट्स नॉट दैट वी आर स्टैंडिंग हियर. मैं एक न्यूज आर्टिकल पढ़ रही थी, अगेन 2019 का है. द टाइटल सेड ड्रॉट टीचेस पीपल द वैल्यू ऑफ वाटर. कावेरी में ड्रॉट आया था, उसके बाद लोगों ने सिंचाई के लिए लेस वाटर कंज्यूमिंग मैकेनिजम्स की बात करना शुरू कर दिया, द सस्टेनेबल मैकेनिजम्स के बारे में. तो हम वहां पहुंच रहे हैं, जैसे आलोक जी भी कह रहे थे, राजेंद्र जी भी कह रहे थे, हम बढ़ रहे हैं उस तरफ. मैं गवर्नमेंट साइड पे काम की हूँ काफी, नमामि गंगे के साथ काम कर रही हूँ, मैंने डीडीए के साथ काम किया है, तो हमने इन एजेंसीज में भी काफी ऐसा काम किया है. नेशनल वाटर पॉलिसी 2012 की कहती है कि इम्प्रूव मैनेजमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सेज पे फोकस करना है. तो मैं एक दो एग्जांपल्स बताऊंगी आज की डेट पे हम क्या कर रहे हैं. हम नमामि गंगे के साथ एक प्रोग्राम कर रहे हैं फॉर होलिस्टिक मैनेजमेंट ऑफ आर अर्बन वाटर रिसोर्सेज. हम वाटर बॉडीज को शहरों में कैसे बचाए, रिवर्स को कैसे बचाए, वेटलैंड्स को कैसे बचाए, बहुत फोकस है इन सब पे. इनफैक्ट हम लोग हर सिटी को बोल रहे हैं कि अपना एक अर्बन रिवर मैनेजमेंट प्लान बनाए, विच शेल कम इन प्रैक्टिस धीरे धीरे करके. 97 गंगा बेसिन टाउन्स है, होपफुली उनका रिवर मैनेजमेंट प्लान बनेगा. कानपुर ने शुरुआत ही ऑलरेडी कर दी है. देन हम बोल रहे हैं सिटी प्लानिंग में, मास्टर प्लान्स में, जो कि मैंडेटेड होता है, आप ये सब चीजें लाओ, वाटर मैनेजमेंट, इंटीग्रेटेड अर्बन वाटर मैनेजमेंट का कंसेप्ट सिटीज में, ये सब इंटीग्रेट करो. तो just to end on that, ki we are there, we are following the steps, we are on the right path, government agencies mein kaam ho raha hai, citizen engagement I agree thoda sa kam hai, but I'm sure since we are on the right track, we will reach to where we need to value the water and its ecosystem. Thank you. Thank you, Nikita. Thank you so much for sharing those statistics with us. And so thank you to everyone. राजेंद्र सर, आपके पास मैं वापस आना चाहूंगी. इफ यू वुड लाइक टू रिस्पॉन्ड टू आवर डिस्कशंस, और स्पेसिफिकली जब हमारा जो नीति आयोग का रिपोर्ट जो निकिता अभी बता रही थी कि यू नो 70% ऑफ द कंट्रीज फ्रेश वाटर रिसोर्सेज हैव बीन पोल्यूटेड, एंड अगर वाटर क्वालिटी इंडेक्स का भी रैंकिंग अगर देखें तो इंडिया का जो रैंक है वो 122वां स्थान है इंडिया का. तो मतलब हम लोग काफी पीछे हैं, और ये इसके ऊपर आपका क्या सोचना है, व्हाट डू यू थिंक? एंड व्हेन मैम सेज अबाउट फ्यूचर ट्रेडिंग, जो गैम्बलिंग है, इट इज एक्चुअली, ये तो जुआ के बराबर इसको वहां पे रख दिया गया है पानी को. तो ऐसे में कैसे जन आंदोलन हो सकता है? एंड स्पेशली सिमी, पहले तो मैं तुम्हें कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि आलोक ने और निकिता ने और इंदिरा जी ने बहुत ही अपने मन की बात खुल के कही, और मैंने तीनों को बहुत अच्छे से पूरे ध्यान से सुना. मैं सबसे पहले तो आलोक की बातचीत पर आनंदित हूँ, उसके मुंह से ये बात सुन के कि भाई वो जो हमारा कॉमन फ्यूचर है, उस कॉमन फ्यूचर को कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज वाटर मैनेजमेंट को फोकस करके वो अंडरग्राउंड एक्वीफर के रिचार्ज की बात भी कर रहे हैं, वो कम्युनिटी के डिसिप्लिन यूज की भी बात कर रहे हैं. तो ये जो नज़रिया है भारत का, कि भारत को यदि अभी भी जब 70% अंडरग्राउंड एक्वीफर पोल्यूट हो गए हों, 72% एक्यूफर ओवरड्राफ्ट हो गए हों, 256 जिले नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार स्केर्सिटी ऑफ वाटर हो, ये सारी परिस्थिति होने के बावजूद भी सम सीड ऑफ होप. व्हाट इज द सीड ऑफ होप? द सीड ऑफ होप ओनली द लिंकिंग क्रॉप पैटर्न विद रेन पैटर्न, क्योंकि सबसे ज्यादा पानी हम अपनी खेती में उपयोग कर रहे हैं, और खेती हमारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है. खेती के बिना भारत ना आत्मनिर्भर बन सकता है ना स्वावलंबी बन सकता. ओनली वे फॉर द आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भर भारत खेती है. तो खेती में हम लोगों को जो प्रयास करना चाहिए, वो जो क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग के कारण, जिसको हिंदुस्तान का किसान कहता है कि हमारी धरती को बुखार चढ़ गया है, मौसम का मिजाज बिगड़ गया है,
अब हमें मालूम नहीं कि बारिश कब होगी, कैसी होगी, कितनी होगी, तो धरती को चढ़ते बुखार, मौसम के बिगड़ते मिजाज में किसान बहुत परेशान है। और उसकी परेशानी को यदि हम सचमुच हल करना चाहते हैं तो हमें हमारे जो रेन पैटर्न है, एग्जिस्टिंग रेन पैटर्न है, उनका जो ट्रेंड क्लाइमेट चेंज के कारण बदल रहा है, उसको समझने में हमारे दोस्त आलोक सिक्का जी जैसे लोग मदद कर सकते हैं। आलोक जी का इस वक्त जो सबसे इम्पोर्टेंट रोल बनता है वो अपने उम्र के एक्सपीरियंस लोगों को सरकार में क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन और मिटिगेशन के काम में लगा सकते हैं। सिक्का साहब, मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ, जब हम पूर्णिमा विश्वविद्यालय में मिले थे, उसके बाद मिलना हुआ नहीं, कितने साल हो गए, तब आप लोगों ने हमें डॉक्टरेट दी थी, डिग्री, अब हम तो और हमने वो ले ली थी आपकी डॉक्टरेट। हम आपसे एक निवेदन करना चाहते हैं कि हमने पिछले 38 सालों में ये जो 4 टाइप ऑफ द हीट है, द हीट तो एक ही है, जब सूरज से जो अल्ट्रा रेड हीट आती है वो यदि वीरान धरती के ऊपर पड़ती है, नंगी धरती पर, माइनिंग एरिया पे पड़ती है, तो वहां की हीट को इंक्रीज करके क्लाउड्स को ऊपर उठा देती है और फिर क्लाउड हवा के प्रेशर से आगे निकल जाते हैं बिना बरसे। 80 के दशक में मेरा एरिया रेनसेडो रीजन था, क्योंकि वहां बहुत माइनिंग थी, रैम्प्ड माइनिंग। हमने सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा लड़ के माइनिंग बंद करवा दी। सुप्रीम कोर्ट उस जमाने में बहुत ऑनेस्ट था, जस्टिस करता था, तो सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली, हरियाणा, मेरा राजस्थान और गुजरात, चारों राज्यों की अरावली की माइंस को बंद करा दिया। और माइन माफिया उनको बंद नहीं करना चाहे, हम लोगों ने यात्रा करके फिर मौके पे जाके बंद करा दिया। मैं कहना क्या चाहता हूं, मैं कहना ये चाहता हूं कि इस वक्त क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन और मिटिगेशन का काम भी हमारे सिक्का साहब यदि थोड़ा आगे बढ़े तो मौके पे जाके करने की जरूरत है। कुछ एरिया को हमारी इंदिरा बहन तो इसके लिए बहुत लालायित है, वो तो करना चाहती है, लेकिन एक अच्छा बड़ा ग्रुप बने देश में जो क्लाइमेट को समझता हो। हमने 38 सालों में जो क्लाइमेट को समझा और क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन और मिटिगेशन किया, उसमें केवल और केवल क्रॉप पैटर्न को रेन पैटर्न के साथ जोड़ के स्किल डेवलपमेंट इन एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर एंड कंजर्वेशन ऑफ वाटर, सिंपल काम किया। और घर में खाद, हर घर में गोबर का खाद, और हर घर ने रखा अपना बीज, और ग्राम सभा ने किया फैसला कि गांव होगा कैसा अगले साल। तो ये जो कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर और नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट है, इससे हम क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन और मिटिगेशन की राह पकड़ सकते हैं। तो सबसे पहले तो आलोक जी, आपने जो प्रकाश दिया आज की बातचीत में, वो केवल प्रकाश मत रखो, उसको एग्जीक्यूट करवा दो, और आप करवा सकते हो, और एग्जीक्यूट करवाने के लिए मैं आपके साथ खड़ा हूं। लेकिन आप हमारी नीति आयोग को थोड़ा प्रकाश दे सकते हो। नीति आयोग वाले आपकी बात जल्दी अच्छे से सुनेंगे, क्योंकि आपको वो अपना मानते हैं, मुझे अपना नहीं मानते वो इसलिए आपकी बात अच्छे से सुनेंगे। इंदिरा बहन को भी वो अपना मानते हैं, लेकिन आजकल वो इंदिरा बहन को भी अपना नहीं मानते तो मैं इतना ही कहना चाहता हूँ। मैं सचमुच इम्प्री को कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि ये बहुत प्रैक्टिकल डिस्कशन था और सबने अच्छे से अपनी अपनी बात रखी। और जो मेरी बहन इंदिरा बोल रही थी और निकिता बोल रही थी, इसमें थोड़े कॉन्ट्राडिक्शंस थे, और ये कॉन्ट्राडिक्शन इतने सीरियस कॉन्ट्राडिक्शंस नहीं है। इन कॉन्ट्राडिक्शंस को तो हम
निगोशिएट करके बातचीत करके आगे बढ़ सकते हैं। मैं बहुत सिंपल एक सजेशन देना चाहता हूँ। मेरा सिंपल सजेशन ये है कि अब इम्प्री जैसी संस्थाओं को, आलोक सिक्का जी जैसे लोगों को, इंदिरा बहन जैसी लोगों को और हमारी यंग निक्का को, सबको जुड़कर क्लाइमेट चेंज एडप्टेशन और मिटिगेशन के लिए वन हैंड वाटर कंजर्वेशन, कंजर्वेशन ऑफ वाटर इज द कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड, एंड अदर हैंड डिसिप्लिन यूज ऑफ वाटर। इस कंट्री को एक वाटर लिटरेसी मूवमेंट चाहिए। टुडे वी नीड ए वाटर लिटरेसी मूवमेंट, एंड वाटर लिटरेसी मूवमेंट में स्किल डेवलपमेंट इन एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर, हिंदी में इस बात को कहते हैं कि हमारी खेती में, हमारी हमारी किसानी में, हमारे घर में, हमारे उद्योग में कैसे कम पानी का उपयोग करके अधिक उत्पादन करें, उसकी स्किल क्या हो सकती है, और वो फिर हमारे कल्चर का, हमारे संस्कार का, व्यवहार का हिस्सा कैसे बन जाए, इस पर हमें काम करने की जरूरत है। तीनों ने, आपके जो तीनों पैनलिस्ट हैं, तीनों ने बहरहाल यही बात की। निक्का अभी जरा गवर्नमेंट के साथ है तो निक्का को जरा ज्यादा सीड ऑफ होप है गवर्नमेंट की कि गवर्नमेंट कुछ अच्छा कर देगी, बट निक्का निकिता ये गवर्नमेंट वर्नमेंट कुछ किया नहीं करती है। गवर्नमेंट जब करती है, जब डेमोक्रेसी में कम्युनिटी मोबिलाइज करके कुछ अपने आप करने लगती है, जब कम्युनिटी सेल्फ डिसिप्लिन इम्पोज करती है अपने सिर के ऊपर, तब सरकार को सुनना पड़ता है, तब सरकार उसको फॉलो करती है। जब तक कम्युनिटी में सेल्फ डिसिप्लिन नहीं आता, तब तक डेमोक्रेसी में, सिस्टम में कोई डिसिप्लिन नहीं आता। इसलिए वन हैंड इंडियन कम्युनिटी एंड अदर हैंड इंडियन गवर्नमेंट, दे कैन जॉइन हैंड एंड दे कैन स्टार्ट कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर मैनेजमेंट, एंड दैट वे वी कैन एड्रेस द प्रॉब्लम ऑफ क्लाइमेट चेंज एंड स्केर्सिटी एंड सरप्लस ऑफ वाटर। यू कैन से इन अदर वर्ड, ये जो बढ़ता बाढ़ और सुखाड़ है, बढ़ती बाढ़ और सुखाड़ की आपदा का समाधान, बादलों से निकली हर बूंद को पकड़ ले, सूरज की टेढ़ी नजर से बचाने के लिए धरती के पेट में रखने, वो है हमारा रियल रिजर्व बैंक, वहां से जब जरूरत हो निकाल के अपना जीवन चला ले। ये जो ट्रेडिशन है, इस ट्रेडिशन पर जब हम मूव करेंगे, तब हम रियल वैल्यूइंग ऑफ वाटर करेंगे। रियल वैल्यूइंग ऑफ वाटर जो है ना, वो हमारी इंदिरा बहन ने बहुत बहुत होशियारी से अच्छे से कहा कि भैया वो केवल बाजार बिजनेस का वो जो विजिटिंग कार्ड बता रही थी ना, कि विजिटिंग कार्ड पे वाटर इज एवरीबॉडी बिजनेस, मतलब पानी जो है सबके लिए जुआ है, सब उस जुए में लग जाओ। तो मुझे लगता है उससे बचने की जरूरत है और इंडिया को रियली इंडियन वैल्यूइंग ऑफ वाटर करने की जरूरत है। और ये जो इंडियन वैल्यूइंग ऑफ वाटर है, वो इंडिजिनस नॉलेज सिस्टम और इंडियन विजडम से पॉसिबल है। और हमारे आदरणीय आलोक सिक्का जी की जो साइंस विद सेंस है, और जो हमारी टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग है विद कंसर्न ऑफ द पीपल, द पीपल इंजीनियरिंग एंड पीपल टेक्नोलॉजी and pupil science is really really a very very sustainable, balki main kehta hu hindi ka shabd hai ye sanatan, yadi bharat ko jalvayu parivartan ke sankat se bachna hai to sanatan rasta dhoondna hoga, aur sanatan ka matlab hota hai sadev nitya nutan nirman karna। सनातन हिंदू वर्ड नहीं है, उसके चक्कर में मत पड़ना, वो तो बहुत ही साइंटिफिक वर्ड है,
वो तो भारतीय आस्था और पर्यावरण की रक्षा का शब्द है, जो कभी मरता नहीं है, जिसका कभी अंत नहीं होता, जो सदैव बना रहता है, वो सनातन है। तो यदि भारत को सदैव बना के रखना है तो फिर कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर मैनेजमेंट के करके क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन का रास्ता पकड़ के रियल वैल्यू ऑफ वाटर इज ए इंडियन वे ऑफ वैल्यूइंग ऑफ वाटर। भाई थैंक यू वेरी मच सिमी, बहुत अच्छा लगा तुम्हारी तुम्हारे तीनों पैनलिस्ट दोस्तों की बात सुन के, मैं तो आनंदित हुआ और खासकर आलोक को सुन के बहुत आनंदित हुआ, क्योंकि आलोक जो है ना भाई, इंदिरा बहन तो हम रोज बात करते रहते हैं, लेकिन आलोक आज बहुत दिन के बाद मिला और आज जो उसने बात कही वो बिल्कुल हमारे दिल के बहुत करीब थी। नहीं तो हम सोचते थे आलोक तो वही वैल्यूइंग बात करेगा, बाजार वाली, उसका कीमत बढ़ाने वाली, लेकिन आलोक ने आज बुनियादी बात कही। रियली थैंक्स, थैंक्स टू आलोक। थैंक यू सर, थैंक यू। सर्टेनली आपने जो ऐड किया, इट हैज यू हैव एडेड सो मच ऑफ वैल्यू। जब आप बात कर रहे हैं वाटर लिटरेसी मूवमेंट की, टू एनहांस द स्किल ऑफ द पीपल एंड फॉर एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर, एंड ऑल्सो जब आप बात कर रहे हैं कि क्रॉपिंग पैटर्न जो होना चाहिए इट शुड बी अकॉर्डिंग टू द रेन और अकॉर्डिंग टू द एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशंस ऑफ द कंट्री। सब पूरे देश का अलग अलग क्लाइमेटिक एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स है, उसी तरीके से खेती भी होनी चाहिए। तो दिस लिंकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट रोल ऑफ इंडिजिनस नॉलेज दैट इज एक्चुअली कमिंग अप इन अ मैसिव वे। अगर हम लोग इंडिया में इफ वी कैन ब्रिंग दिस काइंड ऑफ अ रेवोल्यूशन, बिकॉज हमारा जो जेन्युइन इंडिजिनस नॉलेज है दैट कैन रियली शोकेस द लाइट to other countries also, but definitely we will come back again to you. Thank you, sir. I would now go to Dr. Indira for sharing her views about, ma'am, there is also a question, if you could take that. What should be the short-term and long-term strategies to integrate the urban river with its city, where existing situation analysis indicate that river has a visual and planning disconnect? Maybe you could take, or Nikita, it would be more relevant for Nikita. That would be fine. एंड ऑल्सो मैम, अगर आप थोड़ा अपने पॉइंट्स में ये भी देखें कि जो शहरों में इनफॉर्मल सेटलमेंट्स हैं, यू नो द कच्चक कॉलोनी एंड ऑल, देर इज अ लॉट ऑफ पानी टैंकर माफिया एग्जिस्टिंग, एंड बिकॉज ऑफ वाटर देर आई मीन पीपल आर एंगेजिंग इन फाइट्स एंड इवन वायलेंस हो रहा है, मर्डर हो रहा है टू अ लॉट ऑफ एक्सटेंट। तो please throw some light on how to avoid this and how to mitigate this challenge altogether, so that everybody has their equitable access to water. Over to you, ma'am. Thank you. Thank you, Simi. पहले मैं आपके प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करूंगी, फिर जो भाई जी राजेंद्र भाई ने कहा उसके बारे में थोड़ा सा मैं आगे उनकी उनके सुझाव में थोड़ा आगे लेके जाऊंगी। सबसे पहले जो आपने ये कहा कि ये जो यहाँ पे जो बस्तियां होती हैं शहरों में, दी यू नो द इनफॉर्मल सेटलमेंट्स एंड देन द क्राइसिस ऑफ वाटर दैट दे हैव देयर एंड द टैंकर्स दैट नीड टू कम एंड द वाटर कॉन्फ्लिक्ट्स दैट हैपन देयर। आप मतलब हम सब जानते हैं कि वाटर कॉन्फ्लिक्ट्स माइक्रो लेवल से इंटर स्टेट और इंटर कंट्री तक ये पहुंचा है। जहां तक वाटर शुड बी यूज्ड, नाउ वन से यूज, बट यू नो वाटर हैज वैल्यू फॉर पीस। Why are we using, you know, peace and security? Why are we looking at water as a weapon, basically to control, you know, to control access at whatever level? चाहे वो एक गांव में दलित हो या शहर और you know दो गांव के बीच में हो या शहर और गांव के बीच में हो, all of us in our little level, right from micro level to macro level, we need to become water secure. अब ये शुरू भी मैंने कहा, मैंने एक suggestion दिया था कि we need to go to a higher level of thinking and a higher level of analysis, which I am very happy is happening at this in this discussion. And also, I think this whole COVID pandemic has given a space for people to really reflect, you know, reflect on a lot of issues. आखिर इतने हमारे informal settlements क्यों बनते हैं? क्योंकि लोग we also know, and it was even Bhaiji has spoken about this, and I've written in that Nature Regeneration book that a lot of this migration is distress migration.
कोई लोग होते हैं जो जैसे जो शहरों गांव से शहर आना चाहते हैं, उनको लगता है यहाँ पे बेटर बेटर लाइफ, बेटर जिंदगी मिलेगी, बेटर एजुकेशन मिलेगा, उनको कोई पर्टिकुलर कॉज करना है, ऐसी चीजों के लिए वो नॉट बाय डिस्ट्रेस, नॉट बिकॉज दे हैव नो ऑप्शन, आउट ऑफ देयर ओन चॉइस दे कम टू सिटीज. बट अ लॉट ऑफ पीपल कम बिकॉज दे हैव नो अदर चॉइस. देयर इज नो चॉइस इन द विलेज, देयर इज नो लाइवलीहुड इन द विलेज, देयर इज नो वाटर इन द विलेज. People are migrating. आप ही ने शायद वो stats बताया कि drinking water की crisis होगी. People are leaving Bundelkhand वगैरह areas में लोग अपने cattle को छोड़ देते हैं क्योंकि पीने का पानी नहीं है. लोग migrate करते हैं क्योंकि पीने का पानी नहीं है. मतलब इतना थोड़ा पानी भी उसके उनके नसीब में नहीं होता. तो क्यों इतने ज्यादा लोग शहर की तरफ क्यों दौड़ रहे हैं? और फिर जैसे कोरोना जैसे महामारी आई या कुछ और बीमारी आई तो हम उनको देख के कोसते हैं. But we don't realize that what is the underlying cause. We are actually urban areas or in several places are taking the water from the villages to meet their own needs. Like Nikita said, and I think even Bhaiji said that, why can we not look at urban centers and urban areas as self, as water secure areas? Why does Delhi need to go further and further away and, you know, get Ganga water over so many hundred kilometers to meet the water demands of the citizens of Delhi? So I think we need to first understand why people are migrating from rural areas to urban areas. We need to make them water secure. We cannot snatch their water all the time. It's just leading to more conflict and more uncertainty. And jab itna aapke uncertainty hoti hai, fir tension hoti hai, fir conflict ke risk bhi badalte hai, aur jaise aapne kaha, murders bhi hote hai. So we need to get down to the root cause, acknowledge it, and then start working towards it. Or jaise Rajendra bhai ne kaha, decentralized, community managed and community owned water conservation and nature conservation, and which is again like you also said, which is based on the ecology, which is based on the rainfall available, on the topography, and accordingly we plan our agricultural crops what we want to grow. So in the long term, I think that is something that we need to take care of. The other point I wanted to learn was, wanted to speak about and suggest was jo Nikita ne bola aur Alok sir ne bhi bola about the issue of gender. I think agar aap mahilaon ko dekho aur aap grameen mahilaon ko dekho, I think they really understand the value of water. Jaise Nikita ne bataya ki ek photo aayi ki jaise pani aaya to ek mahila ne apne haath jode. They understand the importance of water. They understand the importance of continuity of water. कि पानी हमें, जैसे भाई जी ने कहा, सनातन, मतलब हमेशा के लिए हमें पानी चाहिए. और उसके लिए वो, मतलब जो भी उनकी तकलीफ है उसको पार करके भी वो वाटर को कंजर्व करती हैं, वो वाटर को ठीक तरह मैनेज करने की कोशिश करती हैं, वो दूसरे गांव में भी कोशिश करती हैं कि वहां पे पानी हो, सिर्फ अपने और अपने परिवार के लिए नहीं, पर अपने गाँव के लिए, दूसरों के गाँव के लिए भी वो काम करती हैं. तो उनसे मुझे लगता है हमें अर्बन एरियाज में कुछ सीख के हमें अर्बन एरियाज में करना चाहिए. और इस कोविड के टाइम में भी और उसके पहले भी इतने उदाहरण है इस देश में जहां महिलाओं ने पानी के लिए अच्छा अच्छा काम किया है. अभी हाल ही में एक आपने मेंशन किया राष्ट्रीय जल बिरादरी, तो इसमें जो काम हुआ है ये भाई जी के डायरेक्शन में अलग अलग नदियों ने परिवार बनाए हैं, जैसे गोदावरी का एक संसद बना है, जो जिस स्टेट्स में राज्यों में गोदावरी फ्लो करती है उसको एक परिवार बनाया हर एक स्टेट से लोगों को, वॉलंटियर्स को लेके, कि कॉन्फ्लिक्ट ना हो. हाउ कैन वी पीपल टू पीपल इंटरेक्शन एंड वर्किंग टुगेदर हेल्प रिजॉल्व दिस टेंशन अराउंड द रिवर. गोदावरी नदी में उन्होंने देखा कि जून में बहुत सारी पोल्यूशन हुई, सारी एक्वाटिक लाइफ मर गई उसमें, क्योंकि COD बहुत ज्यादा बढ़ गया था. तो वहां के एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट है, उसने इसका हल ढूंढने की कोशिश करी और उन्होंने फाइंड आउट किया कि ये जो टॉयलेट क्लीनर्स यूज करते हैं हम, दैट इज कॉजिंग अ लॉट ऑफ पोल्यूशन इन द गोदावरी रिवर, दैट इज इंक्रीजिंग द COD. और फिर उसने कोशिश करी कि क्या हम कोई और इसको क्लीनर को फाइंड आउट कर सकते हैं क्या. तो उन्होंने एक प्रोडक्ट बनाया है विच इज अ बायो एंजाइमेटिक क्लीनर, जो मुझे बहुत खुशी हुई जान के कि अभी उन्होंने पेटेंट किया है. और जैसे उनको पेटेंट मिलेगा उसकी वो मास प्रोडक्शन भी करने की कोशिश कर रहे हैं. जो भी ग्लिचेस प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, मतलब एक लैब में बनाने और लार्ज स्केल बनाने में हम सब जानते हैं कि थोड़े से इश्यूज आते हैं, उसको सॉर्ट आउट करके फिर एक SHG ग्रुप को देंगे ताकि वो इसकी मास प्रोडक्शन
करें और जो भी इसकी सेलिंग प्राइस होगी 50% इस महिला ग्रुप को जाएगा। तो ये महिलाएं हम मतलब हमारे देश में अलग अलग पार्ट में बहुत सारा काम करते हैं, जो ये जो ट्रेडिशनल नॉलेज जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो हमारी इकोलॉजी है उसकी बात करें, उसको लेके वो आगे बढ़ रहे हैं। और मैं समझती हूँ कि शहरों को उनसे सीख के हम हमारे अर्बन एनवायरनमेंट में हम कैसे पानी को मैनेज करें, ये जो 6 R जो राजेंद्र भाई ने कहा, हम अपने इलाके, हम अपने आप इसको कैसे देखते हैं। और लास्टली जो एक सर ने सुझाव दिया कि इम्प्री को इसका एक प्लेटफॉर्म बनाना चाहिए, मैं I think that is a really good idea. We have good examples from rural areas. Can we look at getting some examples from urban areas? And so we look at a rural, you know, kind of water security, both from the urban perspective and from the rural perspective. And just one last point I would like for us all to think about. Agar hum kehte hain ki water is life and jal hi jeevan hai, do we really understand what we mean? You know, are we willing to let water be in the state it is, if we really believe that water is life? Yeah. Thank you. Thank you, ma'am. That was really very powerful. Dr. Alok, I now come to you. You know, you head the International Water Management Institute. And so, sir, you are in touch with other countries as well. And how do you see the role of multilateral agencies for concrete action for planet, for their prosperity? Or basically, how do you see how does the international community, according to you, sees India and its water? Because we have less of land and a lot of population. So is there any perspective on that front? And अगर इंडियन सबकॉन्टिनेंट की बात करें हम, तो देयर इज अ डाइवर्सिटी ऑफ ड्राई लैंड एंड यू नो लैंड पैटर्न एटसेट्रा, रीजनल डिफरेंसेस बहुत हैं। एंड अगर ईस्टर्न इंडिया में देखें, यू हैव बीन इन पटना आल्सो एज योर सीवी हैड रेड, सो नियर टू दैट उड़ीसा है, झारखंड है, वहां पे काफी वाटर रिलेटेड वाटर बोर्न डिजीजेस हो रहे हैं। जमीन के अंदर सिलिकॉन है या फिर आर्सेनिक है एटसेट्रा। सो वेयर, हाउ डू वी एस्टैब्लिश द आंसरेबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी? बिकॉज ऑल ऑफ अस नो, व्हेन वी गो अब्रॉड वी आर एबल टू ड्रिंक वाटर फ्रॉम द टैप वाटर इज सेफ इनफ टू ड्रिंक, लेकिन हमारे देश में you know, do you think that this is possible, that we can just get mineral water level standards right from our tap? Or yahan pe untouchability itna hai, access free nahi hai, and when we talk about Delhi, there is free water, and what are we doing for the rest of the country? Jab third world war, do we really think that third world war is going to happen on water? तो अगर आप इस डाइवर्स सेट ऑफ क्वेश्चंस को कुछ इफ यू कैन टाई अ थ्रेड अराउंड इट। आई नो दैट यू योरसेल्फ सेड, बिकॉज़ देयर आर मेनी क्वेश्चंस एंड आई थिंक आंसरिंग ऑल दोस देम विल रन आउट ऑफ टाइम, परहैप्स आई सी दैट वी हैव अनदर 10 मिनट्स, सो बट एंड देन आई हैव टू आल्सो रिस्पोंड टू व्हाट राजेंद्र जी हैज मेंशन। So to be very quick, you see that the word sees the India as one of the most happening place as far as the water is concerned, and what, because you know that we are the largest user of the groundwater and we have got the irrigated area. And so of course it is also the fact that there are a number of things that which we do in India, and through various outsource or other cooperation, the things are being adopted in the rest of the other countries also. We may be setting for certain things, maybe we are setting examples as well. But at the same time, yeah, there are a number of other global best practices which we have to also kind of, and we are, and we will be perhaps looking into and trying to see how best suited to our Indian condition we can internalize that, because maybe certain things are working somewhere else, but perhaps we'll have to be very careful that how does it works and how it can be internalized, looking into our local situation. So because it's not the formula 44, like which fits
one size fits everywhere. So that is something that we always have to keep in mind, that what works elsewhere will always work in India. And because India in itself is a very diverse situation from east to west and south to north. And even if I take the case of the Indo-Gangetic basin, in the eastern Indo-Gangetic plains and the basin, we have a different kind of a perspective and different kind of solutions have to be given vis-a-vis if we look into the western part of the IGP. So that is why they are very diverse way, and they have to be really looked into with the both diversity of the solutions and how they fit into our situation. Yes, we are doing good. They are also, there are certain ways that we have to really look into those kind of things. And definitely we are also talking about the look east policy. And of course, there are a lot of potential in the east that which are still unexploited and which are really, and of course there are emphasis being given on that. So I think, so I'll leave it over there on this issue. And otherwise I can talk of bringing a lot of international and the global best practices, which we have, because IMI works, we are working about 35 countries. So I'll rather leave it here. Otherwise I'll, and then I come to the points which were raised by Rajendra ji and all, very valid point. मैं थोड़ा सा वो क्लाइमेट चेंज में बोलना चाहूंगा क्योंकि मैं रेस्ट्रिक्ट क्योंकि मेरी तो पीएचडी क्लाइमेट चेंज में थी वे बैक इन 1990 टू 1993 इन द यूएस आई वर्कड ऑन एट दैट टाइम व्हेन नोबडी वाज इवन इंडिया बट वाज टॉकिंग अबाउट द क्लाइमेट चेंज एट दैट टाइम आई वर्कड ऑन क्लाइमेट चेंज इन द रिवर बेसिन स्केल सो एनीवे टू कट दैट स्टोरी शॉर्ट सो नाउ राजेंद्र भाई जी ये जो क्लाइमेट चेंज एडाप्टेशन और रेजिलियंस की बात कर रहे थे तो यस दैट इज रियली वन ऑफ द हाईएस्ट प्रायोरिटी विच परहैप्स मोस्ट ऑफ अस इन द इंटरनेशनल सेक्टर एंड द गवर्नमेंट एंड अदर्स आर ट्राइंग टू बी लुकिंग इनटू एंड आपको पता भी होगा मैं अवगत भी कराना चाहूंगा कि इससे कि इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च जहाँ पे मैं पहले था और अभी भी वो लोग कर रहे हैं जो बहुत अच्छा काम किया है क्लाइमेट स्मार्ट विलेजेस के ऊपर जिसमें कि एक इंटीग्रेटेड अप्रोच में नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट से लेके क्रॉप लाइव स्टॉक फिश कस्टम हायरिंग सेंटर जो भी जितने आयाम होते हैं उसको किस तरह से क्योंकि कभी कभी क्लाइमेट चेंज में क्या है कि विंडो ऑफ ऑपरेशन का टाइम बहुत कम होता है अगर मशीन यूज करनी है तो कस्टम हायरिंग सेंटर से कैसे करेंगे तो वो करीब मोर देन 150 विलेजेस में अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में उसको डेमोन्स्ट्रेट किया गया था उसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी हैं अभी भी ICAR वाले उसमें बहुत आगे उस काम कर रहे हैं और जहाँ तक कि IMI का और एक दूसरा संस्थान है CGIAR का जो CCAF क्लाइमेट चेंज एग्रीकल्चर एंड फूड सिस्टम और उसका रीजनल ऑफिस भी इंडिया में दिल्ली में ही है तो हम ICAR और CCAF के साथ में मिलके इसको और आगे बढ़ा रहे हैं और जिसमें हम लोगों ने कि किस तरह से एक डिस्ट्रिक्ट का या एक लोकल लेवल पे हमें एक क्लाइमेट एडाप्टेशन प्लान बनाना चाहिए और उसको अभी हम लोगों ने किस तरह से एक प्रायोरिटाइजेशन क्या से करना चाहिए कि किस जगह पे जैसे आपने कहा कि लोकेशन स्पेसिफिक कौन सा क्लाइमेट स्मार्ट इंटरवेंशन होना चाहिए तो उसके बारे में भी काम कर रहे हैं तो इसमें अभी कुछ जगह बहुत अच्छे कार्य हुए हैं और अभी चल भी रहा है और हम लोगों का वही कि यस कंसर्न इज ऑफ हाउ बेस्ट एंड हाउ फास्ट वी कैन स्केल इट अप सो स्केलिंग के लिए ही जो हमने कहा कि ICAR और CCAF और IMI का एक प्रयास है कि हम एक फ्रेमवर्क बना रहे हैं कि किस तरह से उसको हम स्केलिंग अप करें ताकि कृषि विज्ञान केंद्रों के माध्यम से और डिस्ट्रिक्ट में जो है क्योंकि आपको भी मालूम है कि भारत सरकार के NFPCC के तहत स्टेट्स एक्शन प्लान भी बने हैं लेकिन अभी जरूरत है कि हम लोकल एरिया एडाप्टेशन प्लान जो है किस तरह से बनाए तो उसके दिशा में हमारा कार्य है और कुछ
और कभी आप चाहेंगे तो हम उसको आपके साथ में विस्तृत रूप से जानकारी भी साझा करने के लिए वी विल बी वेरी वेरी हैप्पी। और जो क्रक्स ऑफ द प्रॉब्लम है, जो कि मेरे विचार से अभी मैं हमेशा आपसे भी पहले बात किया कि वाटर बजट बेस्ड क्रॉप एंड लैंड यूज और वाटर मैनेजमेंट प्लानिंग इज ए मस्ट, बिकॉज दैट इज वाई वी आर ऑल्सो टेलिंग जब हम ये क्लाइमेट रेजिलियंट प्लान भी कर रहे हैं कि हमारा कितना रिसोर्स अवेलेबिलिटी है उसके हिसाब से और वहां पे वल्नरेबिलिटी क्या है वो उसके मद्देनजर हमें उसके बारे में देखना है। तो वाटर बजट बेस्ड प्लानिंग इज ए मस्ट। एंड आपने देखा है कि वाटरशेड में भी कई जगह पे कम्युनिटी बेस्ड पार्टिसिपेटरी वाटर मैनेजमेंट किया गया है, कई जगह पे पार्टिसिपेटरी ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट हुआ है, अभी पार्टिसिपेटरी एक्वीफर मैनेजमेंट, पार्टिसिपेटरी ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट, पार्टिसिपेटरी वाटर मैनेजमेंट, और इन सब के लिए इवन जो रिचार्ज के प्रयास हैं, वाटर हार्वेस्टिंग के प्रयास हैं, उनको किस तरह से जैसे आपने डिसेंट्रलाइज वे में कम्युनिटी के साथ में करने का जरूरत है, और ये हो भी रहा है। और अभी हाल में आप लोगों को मालूम है कि भारत सरकार ने एक अटल भूजल योजना शुरू किया है जिसका कि पर्पस यही है कि इट इज फोकस्ड ऑन स्ट्रेंथनिंग इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क फॉर पार्टिसिपेटरी एक्वीफर मैनेजमेंट और ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट, और विच इज वेरी वेलकम इनिशिएटिव बाय द गवर्नमेंट। एंड तो इस तरह के जो इनिशिएटिव्स हैं, और दूसरा क्या है कि जैसे देखिए जो वाटर है, वाटर का मैनेजमेंट केवल वाटर मिनिस्ट्री या एक जगह से नहीं हो पाता है, क्योंकि पानी जो है ये इट इज लिंक्ड विद द पॉलिसीज एंड द प्रोग्राम्स ऑफ अदर फूड एग्रीकल्चर एनर्जी, तो ये सारों का एक जो है टोटल क्यूमुलेटिव इफेक्ट होता है। तो इसलिए हमारे को जो हम कहते हैं कि वाटर एनर्जी फूड का जो एक नेक्सस है, इंटरकनेक्टिविटी है, उसके दायरे में देखने से अच्छा होगा, और जो कि हम लोग इमी की तरह से हमेशा से कहते चले आ रहे हैं और उस पर काम भी हो रहा है। और अंत में मैं अधिक समय ना लेते हुए ये भी कहूंगा कि जैसे था कि यस वैल्यू ऑफ वाटर इज नॉट ए कॉन्स्टेंट थिंग फॉर एवरीथिंग एंड एवरीवेयर, इट वैरीज फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, फ्रॉम यूजर टू यूजर, एंड आल्सो ओवर ए स्पेस एंड टाइम एज आई सेड। तो इसीलिए लेकिन हाँ उसका जो एक बेसिक प्रिंसिपल है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग है, वो वही है कि हम किस तरह से एक्सेसिबिलिटी बढ़ा सकते हैं ताकि सभी को पानी मिले। लेकिन उसका मतलब ये भी नहीं है, जैसे हमने पहले भी कहा था कि एनहांसिंग एक्सेसिबिलिटी इज वन थिंग, और जैसा कि आप भी ने देखा है अजेंद्र जी कि वाटरशेड के प्रोग्राम्स में अब हम लोग जब वाटर एक्सेसिबिलिटी बढ़ाते हैं तो उस जल को किस तरह से ज्यादा एफिशिएंटली यूज करा जाए। आपको भी मालूम है बहुत जगह वाटरशेड प्रोग्राम्स में लोगों ने वाटर बजट बेस्ड वाटर यूज मैनेजमेंट का जो प्लान बनाए हैं, तो वो सारे दे ऑल आर वेरी रेलेवेंट फॉर क्लाइमेट चेंज एडाप्टेशन। एंड वॉट वी आर फोकसिंग इज that there is a need for a strong water building, water resilience and water adaptation through managed aquifer recharge, participatory groundwater management, rainwater harvesting, crops and crop diversification, which so many things are there, but always with community mobilization, community participation and looking into the resource availability. My final point is that, of course, I have not talked about the urban area, but we all feel that now there is a strong need to work on integrated urban water management, where we try and integrate even the water and sanitation solutions together. So, of course, so I leave it here with a stress on integrated urban water management. Thank you very much. Thank you, sir, for sharing your views on integrated water management and community participation, mobilization, and optimization of resources. Very, very pertinent points that you have raised. And certainly, as you mentioned, we welcome you
we would definitely welcome you again for sharing your elaborate views on the work that IVMI is doing. Thank you so much again. So we are 3 minutes ahead of time. May I request all of you to bear with us for another 10 minutes so that we have we conclude the session in a better manner, if that is okay. So quickly going to Nikita. Nikita, since you are from NIUA and you are faced with a number of policy questions, there is a question that is interlinking of river a good idea for water-related problems, Ek Desh, Ek Pani? And secondly, when we are talking about the Jal Shakti Mission, which is really proactive these days to provide tap water to every, you know, piped water to every household by 2024, which can also have political implications. But, you know, so far we have focused, or the mission has focused on providing or laying down infrastructure, but not exactly on the quality or quantity. What are the challenges through which the government has to navigate, and it should navigate through this to ensure that the mission, the Jal Shakti Mission's provision of tap water by to everybody comes true? Do you think this is achievable after all? If do you think that additional or subsequent some policies are required so that we are also even harnessing the role of the youth across gender in providing or in valuing water be incorporated? So your views, Nikita, quickly. Yeah. Thank you, Simi. In fact, like you were mentioning about the interlinking of rivers that has been talked about by with Namami Gange at a lot of platforms. So just like Alok ji bol rahe the abhi thodi der pehle, there is no one specific solution to any problem. Interlinking of rivers has its own share of ecological perspective to it, how it is good or bad for the ecology. So it has to be taken with a perspective base, and in some places the solution is suitable, in some places it needs to be worked out with additional resources and with additional ideas. So that is one thing that needs to be taken up on case-to-case basis, as far as I understand. Another quick thing that you did not mention, but earlier you were mentioning, there was a question on planning and policy level thing which asked what are the short-term and long-term strategies. So abhi Alok ji quickly mentioned kar rahe the ki water budget-based planning hona chahiye hai. That is something that even I would like to emphasize, ki water budget based aapka city level basin level planning hona chahiye, aapka city ke master plans mein integrate hona chahiye, aapka CDPs mein integrate hona chahiye. So these are some long term strategies that can look into ensuring ki ye policy level mein aaye. Short term ke liye quickly you can see that like I was mentioning, hum log kaam kar rahe hai urban river management planning pe, to usme hum kuch baatein kar rahe hai river ke along regulated floodplain area hue, buffers hue, and all these things. So iski details aapko main website ka link share kar lungi chat box mein, usme mil jayegi. So there are a lot of strategies jo aap water bodies or river ke aas pass kar sakte hain jo ye cheeze ensure kare short term long term strategies. Aakhri cheez that Simi you were asking about the policy level and Jal Jeevan Mission, sirf ye nahi keh raha household tap water to keh hi raha hai, wo iske sivaye rejuvenation of water bodies ki bhi baat kar raha hai. Jal Jeevan Urban Mission, in fact latest technologies abhi kisi ne mention kiya tha, wo lane ki baat kar raha hai, city water balance ki baat kar raha hai, sab cheeze bol raha hai. A lot of it is totally doable. Jo sabse bada core challenge idhar aa raha hai, that is something that Rajendra ji ne bahut appropriately point out kiya था कि पॉलिसीज तो सरकार बना लेगी. लाइक आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक हमारी बीइंग इन द गवर्नमेंट फोरम की गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ से पॉलिसीज बन रही है, बट देयर हैज टू बी अ इंटरलिंकेज बिटवीन द ग्राउंड लेवल रियलिटी एंड द पॉलिसी. पॉलिसीज से फ्रेमवर्क बन रहा है साथ के साथ, जल जीवन मिशन कर रहा है, वो हो भी जाएगा इम्प्लीमेंट, बट वी हैव टू हैव ऑर्गेनाइजेशंस लाइक इम्प्री, इवमी एंड राजेंद्र जी जो ग्राउंड लेवल रियलिटीज उस पॉलिसी पे बेस्ड, उस फ्रेमवर्क पे बेस्ड ग्राउंड लेवल पे उसके implementation दिखा पाते हैं. So yeah, that's what I'd love to say. Sure. Thank you so much, Nikita, for answering those questions. So I'll straight go to Shri Rajendra Singh ji for your concluding comments. क्योंकि सर आप ये भी थोड़ा बताएं कि जो ग्राउंड वाटर डिप्लीशन का जो समस्या हो रहा है, तो it is definitely becoming a very serious issue
कुछ उसके लिए क्या सॉल्यूशंस हो सकता है एंड कैन वी रियली फोकस, अगर कम्युनिटी और पॉलिटिकल विल एक साथ कन्वर्ज करे तो ये इट इज गोइंग टू हैव सस्टेनेबल इम्प्लीकेशंस फॉर द गुड. और अगर हम लोग फोकस करें फॉर वेस्ट वाटर, जैसे आपने बताया रिड्यूस ट्रीट द एंड ऑल्सो रिसाइकल द वेस्ट वाटर सो दैट एटलीस्ट हाउस होल्ड एंड ऑल्सो द हाउस होल्ड डिस्चार्जेस एंड ऑल्सो द इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स दैट गोज इन, तो उसको हम लोग एज अ वे फॉरवर्ड हम लोग कैसे देखें, अगर आप उसमें कुछ अपना व्यूज रख सकते हैं सर फाइनली कुछ पॉइंट्स है आपके. तो राजेंद्र सर आपका म्यूटेड है, अनम्यूट कर लीजिए प्लीज. वो वीडियो के बगल में एक माइक जैसा है उसको क्लिक करें. नहीं नहीं हाँ यस सिमी तुमने जो सवाल पूछे उसका तो जवाब मैं जल्दी से दे दूंगा क्योंकि मैं अपनी लाइफ के 38-39 साल में यही कर रहा था जी. लेकिन मैं तुमने जो निकिता से सवाल पूछा और निकिता ने जवाब नहीं दिया क्योंकि वो अभी सरकार में है, वो उसको ऐसी चीज़ों के जवाब देने में थोड़ी मुश्किल है. पर हमारे साथ जो हमारी बात सुन रहे हैं उनको ये बात सुननी चाहिए. देखो लिंकिंग ऑफ रिवर, जब मैं लिंकिंग ऑफ रिवर के टास्क फोर्स में था 10 साल, तब मैंने उसको बहुत अच्छे से अंदर से पढ़ा कि कौन चाहता है लिंकिंग ऑफ रिवर, हु इज बिहाइंड ऑफ द लिंकिंग ऑफ रिवर. मैं इतना बता दूं शॉर्टकट सर, आपका वॉइस रुक गया है राजेंद्र सर. ओके सो बिफोर आई मीन अंटिल राजेंद्र सर रीजॉइन्स, एक एक पॉइंट अगर आप तीनों पैनलिस्ट्स को मैं पूछूं कि व्हाट इज द वे फॉरवर्ड पॉलिसी सर. ठीक है लेकिन कंटिन्यू, वो होता है थोड़ा बीच में. आपका वॉइस रुक गया था थोड़ा, आप थोड़ा सा एक मिनट पहले से अगर बोलें. आपने जो बोला था कि आप टास्क फोर्स में थे बस उधर, उसके आगे फिर हमने सुना. तो मैं लिंकिंग ऑफ रिवर के जब टास्क फोर्स में था तब मैंने उसकी अंदर की सारी कहानी सब देखी थी, 10 साल था. उस वक्त मुझे पता चला कि हु इज बिहाइंड ऑफ द लिंकिंग ऑफ रिवर, कौन चाहता है लिंकिंग ऑफ रिवर और क्यों चाहता है, किसका इंटरेस्ट है. सरकार के कागज में लिखा था कि भारत को ड्राउट और फ्लड फ्री करने का काम लिंकिंग ऑफ रिवर से होगा. हमने पूरा मेहनत करके कहा कि लिंकिंग ऑफ रिवर भारत को ड्राउट और फ्लड फ्री नहीं कर सकता, लिंकिंग ऑफ रिवर से भारत फ्लड एंड ड्राउट फ्री नहीं होगा, लिंकिंग आवर हेड एंड हार्ट विद रिवर. जब भारत के समाज का और सरकार का दिल और दिमाग नदियों से जुड़ेगा तो फिर नदियों के बेसिन में कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर मैनेजमेंट होगा, जिसको आलोक भाई ने बहुत अच्छे से वाटरशेड कहा. ये जो वाटरशेड है ये कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर मैनेजमेंट है, जो अंडरग्राउंड एक्वीफर को रिचार्ज करता है, सरफेस के ऊपर सॉइल को कंजर्व करके उसमें मॉइस्चर को रिटेन करता है. तो मेरा पहला तो कहना यह है कि हमें लिंकिंग ऑफ रिवर हमारा सॉल्यूशन नहीं है, लिंकिंग आवर ब्रेन एंड हार्ट विद रिवर इज ए सॉल्यूशन. दूसरा, हमारी सरकार जो ये कह रही है कि हर घर में नल, नल में जल, तो हमारी सरकार बहुत कैपेबल है, वो हर घर में नल तो लगा देगी क्योंकि उसको किसी की प्लास्टिक के पाइप की बिक्री करनी है, खरीदारी करनी है, तो वो तो काम हमारी सरकार के लिए बहुत आसान है. लेकिन हर घर में नल में जल देना सरकार के बस की बात नहीं है. हर घर में नल, नल में जल देना है तो कम्युनिटी कर सकती है, और कम्युनिटी जब करेगी, जब कंजर्वेशन के लिए उसको सरकार का साथ मिलेगा. आज कम्युनिटी सरकार से पानी के काम से डरती है. जब मैंने काम शुरू किया मेरे खिलाफ 377 मुकदमे हुए, इरिगेशन ड्रेनेज एक्ट 1954 सेक्शन 55 एंड सेक्शन 58 कौन करेगा जब तुम्हारे कानून इतने खतरनाक हैं, क्यों करेगा कोई? तो या तो
समाज को ये राइट दो कि वो अपने पानी को ठीक से कंजर्व करके उपयोग करने का उसको राइट हो, अपनी नदियों के साथ जुड़ के काम करने का हो, तो राइट तो हमने उसका छीन लिया है और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए हम अपेक्षा करते हैं, और सरकार को सारे राइट दे दिए हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए हम बात ही नहीं करते। तो ये जो अनजस्टिस है, ये अनइथिक अनजस्टिस है। इसलिए हमें पानी की बात करनी है तो हमारी इथिक एंड मॉरल और जस्टिस की बात करनी चाहिए, वाटर जस्टिस। वाटर जस्टिस की बात किए बिना हम सॉल्यूशन नहीं ढूंढ सकते। मैं अब तुम्हारे सवाल के जवाब पे आता हूं। भारत की जो छोटी नदियां हैं 70% लगभग वो सब ड्राई हो रही हैं और अंडरग्राउंड एक्वीफर ओवरड्राफ्ट हो रहे हैं। अभी भी हम वर्षा के जल को पकड़ के रिचार्ज कर सकते हैं। तुम्हें इंदिरा बहन अच्छे से बता सकती है कि हमने द लोएस्ट रेनफॉल इन दिस कंट्री इन राजस्थान, हमने मिनिमम रेनफॉल पे अपनी अंडरग्राउंड एक्वीफर्स को रिचार्ज करके रिवर्स के फ्लो बढ़ाए, स्प्रिंग्स को रिजुनेट किया, स्प्रिंग्स ने मिलके रिवर को रिजुनेट किया। तो ये करना पॉसिबल है, और हमारे भाई बड़े भाई आलोक ने तो बिल्कुल क्लियरली कहा कि इस वक्त फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी रिचार्ज अंडरग्राउंड एक्वीफर को रिचार्ज, कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड एक्वीफर मैनेजमेंट एंड कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर कंजर्वेशन, ये हमारे फ्यूचर के भारत के सॉल्यूशन हैं। और मेरे ख्याल ईमी जो है वो इस वक्त इस दुनिया में हमारे इलाके में हमारे कंट्रीज में तो सबसे ज़्यादा रिसर्च के मामले में जिसने रिवर्स के इन्वायरमेंटल फ्लो और इकोलॉजिकल फ्लो पे काम किया है। भारत में एक आधी नदी पर भी आप ये नहीं कह सकते कि किस नदी का कितना इन्वायरमेंटल फ्लो होना चाहिए, ये कैलकुलेशन करके इंजीनियर तय कर देता है 30% 40% 10%। अरे ये कोई इन्वायरमेंटल फ्लो है? इन्वायरमेंटल फ्लो होता है कि जिस एग्रो इकोलॉजिकल क्लाइमेटिक जोन में उस एग्रो इकोलॉजिकल क्लाइमेटिक जोन की डाइवर्सिटी का रेस्पेक्ट करके, उस रिवर का रेस्पेक्ट करके, उस रिवर के राइट का रेस्पेक्ट करके, उस रिवर के कल्चरल सोशल और स्पिरिचुअल ऑल एस्पेक्ट को कंसिडर करके तब एक इन्वायरमेंटल फ्लो डिसाइड होता है। भारत में एक भी नदी का इन्वायरमेंटल फ्लो अच्छे से डिसाइड नहीं हुआ। हमारी गंगा के इन्वायरमेंटल फ्लो के लिए मेरा दोस्त, मेरे से बहुत सीनियर, हमारे संगठन का वाइस प्रेसिडेंट जीडी अग्रवाल 118 दिन आमरण अनशन करके चला गया, किसी ने नहीं सुना। और जो सुना, जो इन्वायरमेंटल फ्लो का नोटिफिकेशन हुआ 10 अक्टूबर 2018 को, वो हमें मंजूर नहीं था। इसीलिए जीडी अग्रवाल ने कहा कि अब इस देश में इन्वायरमेंटल फ्लो की बात करना बेकूफी है, इसलिए अपने को ये देश छोड़ के चला जाना चाहिए। और वो तो इस दुनिया से चला गया 111 दिन की तपस्या करके। तो बहन मुझे गुस्सा तो बहुत है, लेकिन अब गुस्सा किसके सामने करूं, क्यों करूं? गुस्सा करने से किसका भला होगा? इसलिए मैं प्यार से तुम्हें बहुत सम्मान से ये कहना चाहता हूं कि आलोक जी जैसे भाइयों को जरा, उनको क्लाइमेट चेंज का बहुत अनुभव है लंबा, तो ये क्लाइमेट चेंज अडेप्टेशन और रिजिलियंस के कामों में थोड़े ऐसे 10-5 लोगों का एक समूह बना के, हमारी इंदिरा बहन इन सब में कोऑर्डिनेशन में बहुत एक्सपर्ट है, तो ऐसे कुछ लोगों का इस वक्त एग्रो इकोलॉजिकल क्लाइमेटिक डाइवर्सिटी का रेस्पेक्ट करने वाले लोग और वाटर राइट और ह्यूमन राइट और रिवर राइट को इक्वल रेस्पेक्ट देने वाले लोग जरा ढूंढ लो, और ढूंढ के एक अच्छा ग्रुप बनाओ और इस डिबेट को थोड़ा आगे बढ़ाओ। आज को केवल इवेंट की तरह मत रखो, थोड़ा एक आगे से कैसे जाए, और इसमें हमारे आलोक भाई ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। थोड़ा ऐसे लोगों को ढूंढ के जरा कुछ कर लो। जब तुम हमें याद करोगी, हमें आज तो हमारी बहुत बड़ी मीटिंग चल रही थी, लेकिन इंदिरा बहन ने हमारे ऊपर डंडा चलाया कि नहीं नहीं इस मीटिंग को मैं रहना है, तो मैं तो वो मीटिंग छोड़ के आ गया।
तुम्हारे साथ बैठा हूँ, इसलिए मैं इतना ही कह रहा हूँ, तुम जब भी इतना अच्छी बात करोगी ना ये क्लाइमेट चेंज वाली, क्लाइमेट चेंज एडेप्टेशन एंड रेजिलियंस, तो हम तुम्हारे साथ हैं। और मैं इसलिए साथ हूँ क्योंकि मैं 2009 में पहली बार मैंने कहा था वाटर इज क्लाइमेट एंड क्लाइमेट इज वाटर, तो 2009 से लेकर 2014 तक मेरी बात किसी ने नहीं सुनी। 2014 में एक आलोक भाई जैसा एक देश का बड़ा नामी साइंटिस्ट, उसने मेरे भाषण को अपनी भाषा में एक सुंदर प्रेजेंटेशन करके और यूएन में पेश किया। और बस उसके बाद तो देखो, तो ये जो साइंटिस्ट लोग होते हैं ना, इनको जरा सरकारें सुन लेती है, हम जैसे लोगों को ये मानती है कि यार इनसे जरा डर रहो, दूर रहो, तो हमारी तो नहीं सुनती। पर मैं इसीलिए कहा कि आलोक जैसे भाइयों को थोड़ा जोड़ लो और थोड़ा इनकी मदद से ये काम आगे बढ़ सकता है, ये रियल काम हो सकता है। बस मैं इतना ही कहूंगा, धन्यवाद, जय हिंद। थैंक यू सर फॉर योर वंडरफुल वर्ड्स, बहुत एनकरेजिंग था। ऑफ कोर्स डॉक्टर इंदिरा एंड निकिता एंड इवन आर डायरेक्टर डॉक्टर अर्जुन, वी ऑल अग्री एंड वी शुड डेफिनेटली वर्क टुगेदर फॉर दिस। आलोक सर, अगर आपको क्विकली एक मिनट में आप रिस्पॉन्ड करना चाहें, देन वी कैन गो टू। There is nothing much to for me to respond. I would only say that yes, the ultimate bottom line, as per my thinking, is that we have to have a combination of source sustainability and demand management, and how best we can mainstream it, including bringing in more of awareness and capacity building to respect and sustain the source, and also manage whatever available is there with us through proper demand management. But all is possible only with the community participation. Right. Definitely. Thank you, sir. Nikita, over to you. You're quickly, if you could say a word or, I mean, a sentence or a two on the way forward. Policy level. Thank you, sir. Yeah, thank you, Sunny. अभी तक सबने जो बोला मैंने बहुत ध्यान से, इनफैक्ट आई वाज टेकिंग नोट्स, स्पेशली जब राजेंद्र सर जी बोल रहे थे, आई गेस आई हैव टू लर्न अ लॉट फ्रॉम दैट एज वेल। बट फ्रॉम माय पर्सपेक्टिव, व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू इज एंगेज ऑल ऑफ दीज कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इन द पॉलिसी लेवल एंड इन द गवर्नमेंट सेक्टर इन द प्लानिंग टू रेज दैट वॉइस देयर, ताकि वो ऊपर से नीचे तक ट्रिपल डाउन हुए पॉलिसी लेवल पे। जस्ट टू एंड दैट, आई वॉज रीडिंग, आई वॉज फ्यूरियस क्योंकि मैं इतने सारे लोगों के साथ बात कर रही थी पहले, राजेंद्र जी इस प्लेटफॉर्म पे थे तो मैं थोड़ा पढ़ के आना चाहती थी। तो आई वाज रीडिंग समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग केम अप। देयर इज अमेरिकन मरीन बायोलॉजिस्ट जिसने एक स्टेटमेंट बोला था, देयर इज प्लेंटी ऑफ वाटर इन द यूनिवर्स विदाउट लाइफ, बट नोवेयर देयर इज लाइफ विदाउट वाटर। इट स्ट्रक मी, नोवेयर देयर इज लाइफ विदाउट वाटर, वी नीड टू एंश्योर दैट वाटर इज देयर फॉर अ फ्यूचर। सो दैट्स वेयर आई वुड लव टू एंड इट। थैंक यू, दैट वाज रियली पावरफुल। इंदिरा मैम, ओवर टू यू। Yeah, thank you, Simi. Just quickly, I think you also have a climate center in your as part of INRI, right? I think we need to just see, explore INRI, whether it's okay. Whether we can really start and deepen our discussion and see how we can take this forward and look at how can we have community-driven decentralized water management approaches even in urban areas. Because I know that there is a good work that is happening in certain cities. We just need to collate it and see how can we work on this. And if you're looking at different ecologies, as Rajan Sabai said, I think we need to take this this discussion further. And like Alokji said, ke source sustainability is an issue. And Rajan Sabai said, ke wo pani kahan se aayega? Matlab aap har ghar nal de denge, par jal kahan se denge? अगर आप देखेंगे उनका जो फाइनेंशियल एलोकेशन है इसके लिए 50,000 प्लस करोड़ जो है, जहां पे सॉफ्ट सस्टेनेबिलिटी की बात आती है तब वो सजेशन होता है कि ये 12-15 स्कीम है, इससे कम्युनिटी जाके पैसा ले सकती है और वाटर कंजर्वेशन का काम कर सकती है। क्यों? वो सबसे मुश्किल का काम है और उस पर आप सबसे पैसा भी अगर सरकार से लेना है तो सबसे चैलेंजिंग वो है। तो थोड़ा सा आई थिंक दिस विल ओनली बी पॉसिबल इफ वी kind of come together as communities and see that we can, at least whatever the government is doing, how can we intervene, how can we put our words across
and see that at least some of it is getting into their policies and practice, because end of the day, it is the responsibility, I think, of the people and the government. And we need to kind of work together on this. So I do hope, Simi and Arjun, that we will be able to take this forward. I can always be available for any call, any discussion, any names you want. I will, Jesse, I hounded Bhaiji, as he said, I will continue to do so. And I think he wants to, he wants to make a difference. And just lastly, I'll say, like he left that that part in the middle, basically when he was talking about the different kind of heat, that first when the heat comes into barren lands and the clouds go away and then they don't, you know, they don't barsau in the villages, and how if you have greenery, that changes. So basically when you have more greenery, you have more rain coming into that area. And you all would be surprised to know that, I mean, this India's traditional wisdom, and this is the work which like Tarun Bharat and others have done for decades now. It's actually come as a paper in Proceedings of National Academy of Sciences, where they've experimented with this in Israel. And they've looked at a very small area of land. And we have like hectares of land where we have done this experiment in India. So I think modern science, it actually validates what traditionally India has been doing. So we really need to see how we can take this forward at you know, in different areas, keeping the local conditions in mind and involving the traditional, the local traditional wisdom that's available there. Thank you, Simi. Absolutely. Absolutely, ma'am. Thank you. Thank you for those concluding points. And yes, I can assure you from our Center for Environment, Climate Change and Sustainable Development that we are game. We are up for it. And we look forward to your support and Rajendra. Great, sir, great. You know, blessings and his participation as well, along with Nikita and Alok sir and all the like-minded people, so that we really... we reach to that point that we are respecting water and we are all secure, water secure future we are providing to our even future generations. Thank you so much. It has been a pleasure interacting with all of you, and I now officially propose the vote of thanks. I thank Sri Rajendra Singh Ji for sparing your time. सर थैंक यू धन्यवाद आपका आप दूसरे मीटिंग से हमारे मीटिंग में आए बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर आलोक सर फॉर योर प्रेशियस कमेंट्स एंड शेयरिंग योर इनसाइट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड मिस निकिता थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस इट वाज अ वंडरफुल इनसाइट एंड वंडरफुल लिसनिंग टू यू एक्चुअली थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग योर व्यूज एंड डॉक्टर इंदिरा खुराना थैंक यू मैम फॉर स्टीयरिंग दिस डिस्कशन And it wouldn't have been possible without you. So thank you. Behalf of... You're too gracious, Simi. And on behalf of India Water Portal and our Center for Environment, Climate Change and Sustainable Development, Team Impri, and of course, Dr. Arjun, thank you so much for this wonderful session. Happy World Water Day to all of you. And let us all continue to respect water. So that it respects us back. Thank you so much. World Water Day is every day, not only on 22nd yes. March. Right, exactly. Thank you. Wish you a very good day. Thank you. Okay, thank you. Thank you. See you again, sir. Achha, Rajendra Bhai Ji, phir milenge, inshallah, jaldi. Bye-bye. Oh, shit.